हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। तो देखिए यहाँ पे हिमाचल में बारिश ने कहर मचा दिया है गाइस। देखिए यहाँ पे टमाटर की खेती बिल्कुल ही ख़राब कर दी है गाइस। और देखिए यहाँ पे टमाटर देखिए यहाँ पे फटना शुरू हो चुका है। यहाँ पे लगातार 3 दिन से यहाँ पे बारिश हो रही है गाइस हिमाचल में। देखिए यहाँ पे टमाटर पक के बुरे हाल है। और देखिए यहाँ पे फिर से बारिश शुरू हो चुकी है गाइस, फिर से बारिश शुरू हो चुकी है। और हमें यहाँ पे टमाटर तोड़ने नहीं दे रहा गाइस, नहीं दे रहा है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे रेट बहुत ही अच्छे मिल रहे हैं मार्केट में गाइस, लगभग 700-800 रेट मिल रहा है गाइस। लेकिन बारिश ने तबाही मचा दी गाइस। प्लीज़ किसानों को सपोर्ट करिए।